अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे वो कौन सी 3 आम बीमारियां हैं जिसमें हमें किसी भी मेडिसिन की ज़रूरत नहीं पड़ती और उसको हम बड़ी आसानी के साथ अपने घर पर उसकी ट्रीटमेंट कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर लोग फ़ौरन इन बीमारियों में एंटीबायोटिक का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं, जो कि फ़ायदे की बजाय नुकसान का बायस बन सकता है। तो चलिए चलते हैं इन बीमारियों की तरफ। इसमें सबसे पहली जो बीमारी है वो है खांसी। आम खांसी में या बलगम वाली हो या बलगम के बगैर हो, कोशिश करें सबसे पहले इसका इलाज अपने घर से शुरू करें। सिरप वगैरह ना इस्तेमाल करें। इसमें करना क्या आपने, सबसे पहले जब आपको खांसी शुरू हो रही है तो पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करें। जितना ज़्यादा पानी इस्तेमाल करेंगे, जो बलगम होती है वो इससे पतली होनी शुरू हो जाती है। जब भी आपको सख्त किस्म की, गाढ़ी किस्म की बलगम शुरू हो जाए, स्पूटम शुरू हो जाए, तो पानी का इस्तेमाल ज़्यादा कर दें, नंबर 1। नंबर 2, आपने ये करना है कि आपने स्टीम लेनी है, भाप जिसको भाप कहते हैं वो लेनी है। पानी गर्म करना, 1-2 किलो। अच्छी तरह जब वो उबलना शुरू हो जाए उसको उतार के नीचे रखें और अपने सर पे कोई टॉवल वगैरह, तौलिया वगैरह लेके और उस स्टीम को अपने अंदर, भाप को अपने अंदर लेकर जाएं, जिससे जहां जहां भी आपके फेफड़ों में बलगम जमी होगी वो पतली हो जाएगी और वो आसानी के साथ खारिज हो जाएगी। नंबर 2 आपने ये करना। नंबर 3 आपने ये करना है, आपने जो नेचुरल एंटीबायोटिक होती है जैसे हल्दी, उसको लेना है थोड़ा सा, काली मिर्च उसको लेना है, उसके अलावा दारचीनी, ये 3 चीजें लेनी है आपने। इनको आपने ले सकते हो तो आप लौंग भी ले सकते हैं, इसमें एक और चीज ऐड कर सकते हैं, लौंग। इनको हम वजन लेके आपने ग्राइंड करना है, बारीक करना पाउडर की शक्ल में, और सुबह शाम चाहे तो आप इसको 1 चम्मच शहद के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर चाय में डाल के आधा चम्मच, ज्यादा नहीं, आधा चम्मच इसका चाय में डाल के पका के अच्छी तरह से कहवा बना के वो भी सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। आपने ये हफ्ता इस्तेमाल करना है जब तक आपकी खांसी ठीक नहीं हो जाती। फौरन जो सिरप्स होते हैं खांसी के वो नहीं शुरू कर देनी। अगर बुखार हो रहा है तो कोई पैरासीटामोल या एस्पिरिन वगैरह इस्तेमाल कर सकते हैं बुखार के लिए, वरना कभी भी इसमें फौरन मेडिसिन का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि हर मेडिसिन फायदे के साथ साथ नुकसान भी करती है। और कोशिश करें अपने जिस्म को, अपनी बॉडी को मेडिसिन का आदी ना बनाएं, क्योंकि हमारे अंदर एक निज़ाम होता है जिसको इम्यून सिस्टम कहते हैं, मदाफाती निज़ाम कहते हैं। वो जागने के लिए उसको थोड़ा टाइम चाहिए होता है, 1-2 दिन में। जैसे ही खांसी शुरू हुई, आपने मेडिसिन शुरू की, उसको अपने टाइम नहीं दिया अपने मदाफाती निज़ाम को कि वो काम करे, क्या होता है वो फिर आदी हो जाता है मेडिसिन का, वो अपना काम नहीं करता। और जैसे भी कोई हल्का फुल्का नजराज काम होगा तो आप का जो मदाफाती निज़ाम है वो काम नहीं करेगा, आपको फौरन एंटीबायोटिक शुरू करनी पड़ेगी, आप एंटीबायोटिक पे चले जाएंगे। इसी तरह नंबर 2 पे है जो वो है डायरिया, यानी कि पेचिस वगैरह लग जाना। इसमें भी कोशिश करें आप अपनी जो ट्रीटमेंट है वो घर पे करें, वो मैं आपको बताता हूँ, सिंपल सी है। कोशिश करें इसमें भी एंटीबायोटिक का या कोई और मेडिसिन का इस्तेमाल उस टाइम करें जब बहुत ज़्यादा मसला मसाइल हो जाए। इसमें डायरिया में ये एक बात याद रखें, कभी भी पानी की कमी मत होने देना अपने जिस्म को, अपने बच्चों को जो अगर बीमार हो जाए या बड़ों को। घर में हमेशा निमकोल रखें। अगर नहीं आपके पास तो इसका बनाने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। आपने क्या करना, 1 किलो पानी, उसको अच्छी तरह बॉयल करना है, उबाल करने के बाद उसको नीचे उतारें। उसमें 2 चम्मच चीनी के डालें और 1 छोटा चम्मच
अपना नमक का डालें, तो इसको अच्छी तरह मिक्स करें और हो सके तो उसमें कुछ और जैसे सौंफ वगैरह और डाल सकते हैं। अगर नहीं वो आपको जायके की पसंद तो यही सिर्फ ये निमकोल आपका बन गया। ये बच्चे को दें। अगर वो नहीं पी रहा तो थोड़ा सा दूध इसके अंदर ऐड कर दें, थोड़ा सा ये पानी लें, उसको ऐसे महसूस होगा बच्चे छोटे को कि वो दूध पी रहा है, लेकिन वो उसके अंदर ये निमकोल चीनी 1 चम्मच डाल दें उसके दूध में और थोड़ा सा नमक डाल दें, तो वो भी उसका निमकोल बन जाएगा। जितनी दफा वो पेचस करेगा, टॉयलेट जाएगा, उतनी जैसे ही वापस बाहर आए उसको लाजमी 1 गिलास आधा गिलास ये पानी का देते रहें, और बढ़ा है तो उसको पूरा गिलास दें। जितनी दफा वो वॉशरूम जाएगा उसको वापसी के बाद 1 गिलास पूरा उसको निमकोल का दें। उसका पानी नहीं खत्म होगा। अगर उसका पानी नहीं खत्म होगा वो कभी भी अपना डायरिया उसको नुकसान नहीं पहुंचा सकता। डायरिया पेचेस उसको उस वक्त नुकसान पहुंचाते हैं जब इंसान का पानी खत्म हो जाता है। वो पानी उसका जाया हो रहा होता है लेकिन ऊपर से पीता नहीं। ये कॉन्सेप्ट होता है कि अगर मैं पानी नहीं पीऊंगा कम हो जाएगा और ये पेचेस रुक जाए। ऐसा नहीं है, पानी अपना मुकम्मल इसमें इस्तेमाल करते रहना, कोशिश करें ज्यादा से ज्यादा। और 2, इसमें रोटी नहीं आपने खानी होती, कोशिश करें रोटी ना खाएं। बेस्ट वे है कि आपने चावल उसको उबालें, उबाल करने के बाद खिचड़ी वगैरह बनवा लें, या फिर उसके अंदर अच्छी तरह दूध पकाने के बाद उसके अंदर दूध वगैरह ऐड करें, वो इस्तेमाल करें। सुबह दोपहर शाम केले का इस्तेमाल करें, उसके बाद योगर्ट दही का इस्तेमाल करें, और इसके साथ साथ नरम चीज़ आप ये चीज़ें खा सकते हैं, और पानी ज़्यादा इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह उम्मीद है 1 से 2 दिन में आपका जो डायरिया होगा, वो पेचेस हो गए, वो खत्म हो जाएंगे। चाहे बच्चों में कोशिश करें माँ अपने बच्चों को, छोटे बच्चे को खुद फीड करवाए। जो आर्टिफिशियल जो मार्केट का जो दूध होता है वो भी बच्चे के हाजमे को डिस्टर्ब करता है, इसलिए कोशिश करें कि माँ अपने छोटे बच्चों को खुद फीड करवाए, उससे भी वो बच्चा ठीक हो जाएगा। और ये कि जब भी वो बच्चे को पेचेस आए फौरन माँ फीड करवाए, हर पेचेस के बाद फौरन फीड करवाए। उसका पानी नहीं खत्म होगा, बच्चा कुछ भी नहीं होगा बच्चे को। और साथ साथ अगर थोड़ा सा बड़ा है निमकोल पानी शुरू करें। अगर 6 माह से कम है तो माँ उसको अच्छी तरह से पानी पिलाती रहे, दूध पिलाती रहे, पानी नहीं सिर्फ दूध पे दूध उसके देती रहे। और खुद कोशिश करें ज्यादा दूध पिए। और पेचेस में ये होता है कि पानी अपना कोशिश करें आम रूटीन में उबाल के इस्तेमाल करना शुरू करें। पानी की वजह से बहुत ज्यादा मसाइल आ रहे हैं हमारे पाकिस्तान में। और नंबर 3 जो है वो है कॉमन कोल्ड, यानी कि आम नज़ला जुकाम, खांसी, आम नज़ला जुकाम हो गया, ठंड लग जाना। इसमें भी बहुत से इंसान फॉरेन मेडिसिन का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं, जैसे 1-2 छींक आई, जैसे कोई हल्का फुल्का नज़ला जुकाम शुरू हो गया, एंटीबायोटिक मेडिकल स्टोर पे जाते हैं, एंटीबायोटिक शुरू करवा लेते हैं, वहां से वो शुरू कर। इसमें भी कोशिश करें आप, इसका 3 तरह से इलाज होता है कॉमन कोल्ड का, नज़ला जुकाम वगैरह का, इन्फ्लुएंजा का। क्या आता है? रेस्ट करना। कोशिश करें ज्यादा से ज्यादा रेस्ट करें, और लॉट ऑफ ड्रिंकिंग वाटर, पानी ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करें। जैसे जैसे आप पानी ज्यादा इस्तेमाल करेंगे, जो आपके जो अंदर का मुदाफाती निज़ाम होता है, हमारा इम्यून सिस्टम होता है, वो जाग जाता है। और ये छोटी मोटी जो चीज होती हैं ये इतनी सीरियस नहीं होती। इसमें अगर बुखार हो रहा है आपको तो पैरासीटामोल इस्तेमाल करें, या एस्प्रिन वगैरह इस्तेमाल करें बुखार को। बाकी इसमें वही आपने स्टीम लेनी है, भाप लेनी है। और हो सके ज्यादा मसला कह रहे तो आपने जो मैंने पहले खांसी वाले में फार्मूले में बताया कि दालचीनी और इसके अलावा अदरक खुश्क हो, उसको सुन कहते हैं, वो ले लें। और इसके अलावा आपने लौंग लेनी है, काली मिर्च लेनी है, और इसको ग्राइंड करने के बाद अपने शहद के साथ या फिर इसका कहवा बना के सुबह शाम कॉमन कोल्ड में भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। मजीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल फार्मेसी सीक्रेट्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और जो बैकडोर नॉइस हो रहा है इसके लिए मैं माजरत ख्वाह हूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।